अस्सलामुअलैकुम। सिटी न्यूज 021 के साथ मैं हूं शारमीन। सिटी न्यूज 021 आप लोगों के लिए आज से एक हेल्थ एंड टिप सेगमेंट शुरू करने वाला है। इस हेल्थ एंड टिप सेगमेंट के अंदर हम बात करेंगे मुख्तलिफ बीमारियों के हवाले से, उन बीमारियों के बचाव के लिए जो घरेलू रेमेडीज होंगी, जो आपके लिए कॉस्ट इफेक्टिव भी होंगी और फायदेमंद भी होंगी, उस हवाले से हम आपसे बात करेंगे। तो आज जो हमारा टॉपिक है वो है खांसी के लिए होम रेमेडीज बताना। जैसे कि आप सब जानते हैं कि मौसम सरमा अपने साथ सौगात तो लाता है, लेकिन अपने साथ ही नज़ला, जुकाम और खांसी जैसी बीमारी भी लेकर आता है। तो आज हम आपके लिए खांसी से बचने के 2 बेहतरीन घरेलू रेमेडीज बताएंगे। तो पहली रेमेडी हम आपको बताते चलते हैं कि खांसी का एक असरदार इलाज है लौंग। लौंग एक नेचुरल एंटीबायोटिक है और ये सब तरह के इन्फेक्शंस को जड़ से खत्म करने के साथ खून को भी साफ करती है और इसी वजह से खांसी के लिए इंतहाई मुफीद दवा है। अब मैं आपको बताती हूँ लौंग को इस्तेमाल करने का तरीका। 1 कप पानी में 4 लौंग डालकर बॉईल करें और जब पानी का रंग हल्का भूरा हो जाए तो स्टोव बंद कर दें और छान कर हल्का गर्म पी लें और खांसी के लिए बेहतरीन दवा तैयार है। खांसी के लिए दूसरी घरेलू रेमेडी हल्दी है। हल्दी को हिकमत में ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि हल्दी इन्फेक्शन खत्म करने के साथ हीलिंग के प्रोसेस को भी तेज कर देती है। हल्दी से खांसी की दवा बनाने के लिए जो अज्जा इस्तेमाल होंगी उसमें हल्दी, शहद, घी और नमक शामिल है। दवा तैयार करने का तरीका कुछ यूँ है कि 1 कटोरी में 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर लें, उसमें 1/4 टीस्पून घी, 1 चुटकी नमक और 1 चमचा शहद मिला के पेस्ट बना लें। ये थी वो रेमेडीज जिसके इस्तेमाल से खांसी से आराम आ जाएगा। दिन में 1 बार गर्म पानी में नमक डालकर गरारे जरूर करने चाहिए, इससे इन्फेक्शन जल्द ठीक हो जाता है। तो जनाब, इस तरह घरेलू आसान आजमूदा रेमेडीज के इस्तेमाल और बताई गई एहतियाती तदाबीर से आप खांसी से बच सकते हैं और एक हेल्दी लाइफ गुजार सकते हैं। तो इसी के साथ मुझे शारमीन को इजाजत दीजिए। मजीद हेल्थ टिप्स एंड रेमेडीज के लिए देखते रहिए सिटी न्यूज 021।